दूसरे ब्लॉग में। तो आज मेरी वीडियो बहुत दिनों बाद आएगी क्योंकि मेरे बाबा ज़रा बीमार थे, तो हम लोग उस वजह से बाबा का ख्याल, और अभी मैं कद्दू पील कर रहा हूँ, तो इससे मैं अपने बाबा के लिए भी कद्दू का हलवा बनाऊँगा। और सर्दियों के सारे फल हैं, गाजरें, कद्दू, सारे ये चुकंदर, इससे जो अभी हम लोगों ने बाबा को जूस भी दिया है, फिर बाबा ने पिए, तो हम आप लोग दुआ करें कि बाबा जल्दी सही हो जाए। और सर्दियाँ बहुत तेज़ आ गई हैं। और एक और बात मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मेरे पेरेंट्स ने अंडे दिए, लेकिन वो चीज़ मैं आप लोगों को कल सुबह बताऊंगा। और क्योंकि अभी तो रात का टाइम है और बारिश भी हो रही है हल्की हल्की, अभी थोड़ी देर पहले बारिश बहुत तेज़ थी। और अभी मैं आप लोगों को कल एक्स बताऊंगा। स्टॉप करें।